हेलो गाइस, सबसे पहले आप सबको व्हील्स इन इंडिया की तरफ से अ वेरी हैप्पी न्यू ईयर 2021। तो गाइस, नया साल शुरू हो चुका है और नए साल के पहले ही हफ्ते में कुछ कंपनीज ने अपनी नई कार्स को लॉन्च कर दिया है। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन कौन सी कार अगले 1-2 महीनों में हमें रोड्स पर दिखने वाली हैं या फिर शोरूम्स में दिखने वाली हैं। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे टोयोटा की। टोयोटा ने फॉर्च्यूनर का फेसलिफ्ट वेरिएंट को लॉन्च कर दिया है। इसमें हमें दो मॉडल्स देखने को मिलने वाले हैं। पहला है टोयोटा फॉर्च्यूनर का फेसलिफ्ट, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, और दूसरा है टोयोटा फॉर्च्यूनर लेजेंडर। ये थोड़ी स्पोर्ट्स में ज़्यादा कार मतलब आपको दिखेगी, थोड़ा बहुत इसका ऐसे बनाया गया है लुक। इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो ये दो आपको मॉडल्स टोयोटा की तरफ से मिलने वाले हैं अगले 1 महीने के अंदर अंदर। ये आपको रोड्स पर भी कार दिख जाएंगी। अगर हम बात करें इसकी लुक की, लेजेंडर की, तो ये काफ़ी अच्छी है, स्पोर्टी लुक देती है, काफ़ी अच्छा है। इसमें आपको अच्छी एलईडीज़ मिल जाती हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, थोड़ा सा 3 शेप में बनाई गई है इसको। और आपको इसमें डुअल टोन रूफ्स भी मिल जाती हैं, जो मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी है जो टोयोटा फॉर्च्यूनर की। पर एक चीज़ अब भी इनमें कमी है, इनमें सनरूफ नहीं है। टोयोटा पता नहीं क्यों सनरूफ हमें नहीं देता है। आई थिंक उनको इस सब पे काम करना चाहिए। लेकिन इंजन के डिपार्टमेंट में टोयोटा को कुछ काम करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नई टोयोटा फॉर्च्यूनर में जो इंजन है वो आपको 500 न्यूटन मीटर टॉर्क देता है दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा टॉर्क है ये इंडियन कार के हिसाब से, इंडियन रोड पे 500 न्यूटन मीटर। तो मुझे तो ये इंजन बहुत अच्छा लगा है। और जब भी ये कार लॉन्च होगी हम इसको चला के देखेंगे, फिर पता चलेगा इसका 500 न्यूटन मीटर रोड पे कैसा लगता है। दूसरी कंपनी की बात करें तो वो है टाटा। टाटा ने अपनी सफारी को लॉन्च कर दिया है। काफ़ी टाइम बाद टाटा सफारी हमें रोड्स पर दिखने वाली है। लेकिन जहाँ तक हमें इनके टीजर से पता चला है, जो इनका इन्होंने थोड़ा डिज़ाइन से दिखाया है, वो हमें थोड़ा बहुत ग्रेविटास से मिलता जुलता लगता है। तो इन्होंने अब जो इनकी ग्रेविटास आने वाली थी, जो कि हैरियर का एक एक्सटेंडेड वेरिएंट है, उन्होंने इसका नाम चेंज करके सफारी रख दिया है। और उन्होंने इसका एक टीज़र भी निकाला है। तो चलिए आप लोगों को मैं वो टीज़र दिखाता हूँ। What makes a legend? What makes its story live, breathe, and evolve from one generation to the other? What makes its magnificence memorable? The tales of its greatness and the trails of its fearless march. What makes the legend rule forever? Its ability to evolve in time, to overrule the norms, to make heads turn and change the game constantly. The legend, one that conquers all by pushing the boundaries of time as its legacy lives on. Safari, get ready to reclaim your life. तीसरी कंपनी है दोस्तों जीप कंपस का हमें फेसलिफ्ट वेरिएंट दिखने वाला है इस जनवरी को। इसके अंदर हमें नया एंटरटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, नया स्पीडोमीटर मिलेगा और बहुत कुछ मिलने वाला है। जब हम इस कार को ड्राइव करेंगे तो हम इसकी वीडियो ज़रूर डालेंगे और आपको बताएंगे कि इस फेसलिफ्ट वेरिएंट में हमें क्या क्या मिलने वाला है। तो गाइज़, ये थी हमारी वीडियो कि इस जनवरी में कौन कौन सी कार लॉन्च होने वाली है नए साल पर। तो आप लोगों को इनमें से कौन सी कार सबसे अच्छी लगी है, ये प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में बताना। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइज़, और वीडियो को लाइक भी करना, शेयर भी करना, और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो के साथ अगली बार। तब तक के लिए बाय बाय।